अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अजान की फैमिली में आपका स्वागत है। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो दोस्तों आज मैंने एक प्रैंक सोचा है, क्योंकि बहुत दिन हो गए मैंने कुछ प्रैंक नहीं किया बच्चों के साथ। तो अभी वो तीनों तो टीवी देख रहे हैं, तो मैं करने वाली हूँ स्नीजिंग प्रैंक। तो ना मैं मतलब ये सोच रही हूँ कि मतलब उन तीनों के बीच में जाकर बैठूँगी मैं, और मैं ना छींक मारूँगी। तो और ये देखो आप, स्प्रे टोनर है तो मैंने इसे स्प्रे कर दूँगी एकदम से। तो फिर देखते हैं मतलब बच्चों का रिएक्शन क्या होगा। तो पर हंसी भी आ रही है यार, ये इतनी बड़ी बोतल है, ये कैसे मैं इसे मतलब छुपाऊंगी और कैसे स्प्रे करूँगी। कोई छोटी बोतल मिली ही नहीं। तो पर मैं ये सोच रही हूँ कि अपने प्रैंक में अरमान को शामिल कर लेती हूँ। अरमान को बुलाकर, क्योंकि कैमरा मैं सोच रही हूँ उनके सामने लगाऊंगी कैसे। बहुत देर से मैं यही सोच रही हूँ। तो मेरे एक माइंड में तो ये आ रहा है कि अरमान को अपने साथ लूँ, एक माइंड में ये आ रहा है कि अरमान को अपने साथ ना लूँ। पर समझ नहीं आ रहा करूँ तो क्या करूँ। फिर मैं ये सोच रही हूँ कि अरमान चुपचाप कैमरा पकड़ लेगा, तो ये प्रैंक मैं अलीना के साथ कर लेती हूँ। ये ही सही रहेगा। चलो अब हम ऐसा करते हैं, अलीना को बुलाने, वो सॉरी, अरमान को बुलाने चलते हैं और अरमान को शामिल करते हैं प्रैंक में। अरमान इधर आ बेटा। दोस्तों बुला तो लिया, अरमान आ भी रहा है, शायद आ रहा है अरमान। ये सोच रहा होगा कैमरा पकड़ कर क्या कर रहे हैं। और अरे मैं ये कह रही हूँ, क्या मैंने ना एक प्रैंक सोचा है, स्नीजिंग प्रैंक। तो ये है ना स्प्रे टोनर। तो जैसे मैं अलीना के पास बैठूंगी, तू तो चुपचाप कैमरा पकड़ लियो, ठीक है। तू चुपचाप कैमरा पकड़ लियो और मैं ना अलीना के पास जाकर उसके पास बैठ जाऊंगी। तो मैं करूँगी अच्छी हूँ, एकदम स्प्रे कर दूंगी छिपा कर। पर इतनी बोतल बड़ी है, कैसे करूँगी। या तो चुन्नी के नीचे छिपा कर एकदम यूँ कर दूंगी, है ना। तो फिर क्या कहते हैं, फिर तू कैमरे से मतलब देख, उसका रिएक्शन दिखाइए लोगों को कि कैसा हो रहा है। दोस्तों चलो अब स्टार्ट करते हैं। ले कैमरा पकड़ ले, चुपचाप फ्लैश लाइट ऑफ कर दे। क्या देख रहा है, वीडियो? अच्छा अभी मजा आएगा ना भिड़ो। अलीना एक मिनट आगे में बेटा, ड्रॉर में से निकालना है मुझे कुछ। तो दोस्तों यहाँ से ना अरमान कैमरा यहाँ से दिखा रहा था, इसका रिएक्शन दिख नहीं रहा था। तो अरमान फिर वहाँ पर लेटा आराम से जाकर। तो रुको जरा, सबर करो। क्या हुआ? हाथ लगा छीको। अरे हाथ लगाकर छींका था, वो अचानक से हट गया, कोल्ड हो रहा है बहुत। तो रुको जरा,
सबर करो। चीट मत मारो। पागल हो गई। नहीं बाबू, कोल्ड हो रहा है बहुत ज्यादा। फिर आ रही है। पागल हो गई। क्या हो गया? मेरी तो छींक ही नहीं रुक रही, पता नहीं क्यों आ रही है। क्या हुआ? उधर छींक लो। क्यों? तुम्हारे पे छींक लो। उधर की साइड मुंह के इधर ही हो रहा है, पता नहीं क्यों ऑटोमेटिक मुंह। मुगल लो 10 खान में, अच्छा फिर हो जाएगा। यूं लग रहा ऐसे कर लो। क्या है मम्मा? अब पता नहीं क्या हो रहा है, तो बार इधर क्यों मार रही हो? बार छींक आ रही है, क्या करूं? पागल हो गई। तू क्यों चिल्ला रहा है? तेरे ऊपर थोड़ी ना कर रही, वो तो ऑटोमेटिक हो रहा है। तुझे क्या हुआ? ये कपड़े क्या था? गंदे कर दिए तुम्हारी छींक से ही। इससे तो मजे नहीं आएगा, कपड़े गंदे से कुछ भी। तो कर। फिर आ रही। अब के बाद कर मत देना। क्या है मम्मा? क्या बदतमीजी है? क्या करूं? नहीं हो रहा कंट्रोल, बार बार आए जा रही है। अब क्या क्यों नहीं करूं? आई? ये पता नहीं, रुक गई एकदम से। आते आते तू चिल्ला रही है ना, इसलिए। ये तो तुझे क्या हुआ? पागल है मैं छींक के रोक लूं क्या? मेरे पे क्यों फेंक रही है? अब छींक आ रही है तो क्या करूं? अब आ रही है तो जाओ निकलो। अब मैं क्या छींके रोक लूं? अब के बाद आनी नहीं चाहिए। अच्छा ठीक है। अरे फिर क्या करेगी? मारेगी मुझे? अब जब तक आ रही है तो मेरी तो कोई गलती नहीं है। क्या हुआ? क्या हुआ? क्या? अरे कुछ भी तो नहीं। अरे क्या हुआ? देख लिया मम्मा अरे हुआ क्या है? उसने उसने देख लिया। अरे कुछ भी तो नहीं है बहन। ये रहा क्यों करा? गोल गोल। क्या गोल गोल? ये रहा। आई तेरी कोनी कर रही है। कुछ भी तो नहीं है। अरे कुछ भी तो नहीं है। अरे क्या? कुछ भी नहीं है यार, कुछ भी नहीं है। अरे ये भी तो चिपक। गुदगुदी मत कर। अरे ये क्यों चिपक रहा है बंदर सा? अलीना क्या बदतमीजी है। छोड़ो अब चलो। अरे प्रैंक कर रहे थे ऐसे तो ही। क्यों कर रही अच्छा थी? करा, लेकिन नहीं ऐसा सही तो है, तेरा फेस साफ हो जाएगा टोनर से। हट जाओ। वैसे टोनर नहीं है, बाय द वे पानी है, साफ हो जाएगा फेस। और दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी? वीडियो को जाकर लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब। क्या खींच लो? क्या खींचड़ाओ? ये क्या कह रहा है? खींचड़ो खींचड़ो। अजान बात से बदतमीज। अजान मम्मा को नहीं मारते ना बेटा। मारूंगा। नहीं नहीं, मम्मा को नहीं मारते। अरमान भाई भी तो शामिल थे। अरमान भाई शामिल। अरमान भाई भी तो शामिल थे। करोगे करोगे
कितना डर बिठा रखा है ना अरमान ने इसके दिल में कि बेचारा आराम से मार रहा है अरमान को, तो इतना डर बिठा रखा है अरमान ने कि ये अभी भी डर बोलो अजान, बताओ दोस्तों कैसा लगा प्रैंक, जल्दी बताओ, पूछ लो। अरमान रुक जाओ जल्दी। तो दोस्तों वीडियो कैसे लगी कमेंट में जरूर बताना, और जो वो बटन दिख रहा है वो दबाना, वीडियो को जाके लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को बटन को जरूर दबाना और वीडियो को जाके लाइक कर देना। बाय, फिर मिलते हैं। खुदा हाफिज़, बाय, फिर मिलेंगे। ओए ओए मेरा बच्चा गिर जाता।